मिस्टर विकास जी प्लीज पिक अप द कॉल। मिस्टर विकास जी कहाँ पर हैं आप? आपका कॉल बहुत देर से बज रहा है, कृपया जल्द से जल्द कॉल रिसीव कीजिए, नहीं तो कॉल कट जाएगा। मिस्टर विकास जी प्लीज पिक अप द कॉल। मिस्टर विकास जी आपको कोई दिल से याद कर रहा है, कृपया जल्द से जल्द कॉल रिसीव कीजिए, नहीं तो कॉल कट जाएगा। मिस्टर विकास जी प्लीज पिक अप द कॉल। मिस्टर विकास जी आपसे कोई बहुत ही जरूरी बात करना चाहता है, कृपया आप अपना कीमती टाइम निकालकर कॉल रिसीव कीजिए और बात कीजिए, नहीं तो कॉल कट जाएगा। मिस्टर विकास जी प्लीज पिक अप द कॉल।